गाइस आज रेस लगाएंगे KTM 1290 सुपर ड्यूक और ट्रेन। तो चलिए ट्रेन का इंजन ऑन करके चला देते हैं, देखते हैं सुपर ड्यूक कर सकता है और नॉट। चलिए चलिए सुपर ड्यूक को बुला लेते हैं। अबे ऐड आ गया, नेट ही ऑफ कर दूंगा। ऐड तब से आ रहा है, अब हो जाए। सॉरी भाई लोग, ऐड आ गया। रुकिए यार 2 सेकेंड। हाँ हो गया। तो चलिए अपने भी ड्रेस चेंज कर लेते हैं। तो चलिए अब हेलमेट पहन लेते हैं, फिर जाएंगे। अरे जल्दी से पढ़ना, बस्ती का हंसते ही जल्दी से पढ़ रहे। तो चलिए फुल स्पीड में, अरे फुल स्पीड। नो आई डोंट गिव, I made it for kids। ट्रेन कहाँ पर गया होगा? थोड़ा ही, उसका तो उतना स्पीड नहीं है, तो जल्दी से पकड़ लेंगे सुपर ड्यूक को लेके। आज हम ट्रेन को रोकेंगे नहीं। अरे ट्रेन भाग गया, तो चलिए तो फुल स्पीड में ट्रेन का ट्रैक के ऊपर से और नीचे से जाएंगे। चलिए तो फुल स्पीड में, स्पीड देखिए, स्पीड अभी 1949 किलोमीटर आया ना। यहाँ पर लिखा हुआ, यहाँ पर। चलिए फुल स्पीड। कहाँ गया होगा ट्रेन? उसका तो बहुत स्पीड है। चलिए फुल स्पीड में जा रहा हूँ। इसका स्पीड 390 किमी पर आवर। शॉर्टकट लेना ही पड़ेगा, शॉर्टकट नहीं है दिस लाइन। अब ट्रेन नहीं दिख रहा है, फिर भी हम पकड़ के ही रहेंगे। ट्रेन को कुछ बोलते हैं, चलिए तो पकड़ते हैं। देखिए दिखाई दिया है ट्रेन, वहाँ पर गया है। ओ देखिए अब दिखा रहा है, रुक गई ट्रेन। आज रेस करेंगे उस स्टेशन तक जहाँ से शुरू हुआ था। फुल स्पीड चालू कर दी पाली फिर भी हाँ और एक हाँ चलो पार कर लो ट्रेन को। ट्रेन के पहले पहुंचना होगा। हट गया ट्रेन को पार कर लिया। अब उस स्टेशन तक पहुंचाना।
देखिए पीछे ही रुके। चलिए फुल स्पीड। हम जाएंगे इंडिया, हम ही जाएंगे जो, हम जाएंगे जो, हम जाएंगे जो। उससे दो ट्रेन के साथ रेस हो रहा है। ट्रेन के साथ रेस हो रहा है। अब तो जीतेगा ही, गारंटी सुपर ड्यूक। तो चलिए फुल स्पीड, एकदम फुल स्पीड में। चलिए पहुंच जाएंगे। चलिए फुल स्पीड में। चलिए ट्रेन को बहुत पीछे कर दिया, बहुत पीछे। क्या बोल दी कंपनी, ट्रेन को कर दिया बहुत पीछे ही। फिर भी हम इतने स्पीड, वो बहुत स्पीड में जा रहे हैं। और थोड़ा सा ओनली फुल स्पीड। पहुंच गया। मान लो कि मैं जीत गया। तो कैसा लगा आप लोगों को कमेंट करके बताना। ओके, थैंक यू। पिछले पार्ट बाद में आएगा। इसका पिछले पार्ट में हम कावासाकी के साथ कराएंगे। तो यहाँ पर ही शेष।